यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। वेलकम बैक टू वीडियो ऑफ माय चैनल। तो फिर आज मैं आपको एक ऐसा पीसी बिल्ड बताने वाला हूँ जो इंडिया का सबसे बेहतरीन, एकदम जबरदस्त होने वाला है। वो आप उसके अंदर और पैसे खर्च कर सकते हैं पर परफॉर्मेंस आपको उतनी ही मिलेगी, ठीक है। तो फिर मैं आपको सबसे पहले कंपोनेंट बताता हूँ। सबसे पहले हम अपने जाएंगे प्रोसेसर के साथ, क्योंकि अभी फिलहाल में AMD ने अपने लॉन्च किए थे प्रोसेसर्स 4000 सीरीज वाले। उसको हम लेंगे AMD का 4900X, ठीक है। ठीक है, तो फिर ठीक है, तो फिर आप ले लेना AMD का 4000G या फिर X, मुझे इतना ख्याल में नहीं आ रहा, XT है। और हम ग्राफिक्स कार्ड, ठीक है, AMD ने भी अपने नए ग्राफिक्स कार्ड लॉन्च करे और NVIDIA ने भी, ठीक है। वो मैं बिल्कुल आपके ऊपर छोड़ता हूँ, ठीक है। अब आपके ऊपर है दो चॉइसेस। आप या तो लेंगे AMD का 3090 या फिर AMD का बिग नावी। मैंने किसी और यूट्यूबर को सुना था, बिग नावी कहना था, उसका चैनल का नाम था इंडियन गेमर, ठीक है। तो फिर वो भी ले सकते हैं आप बिग नावी। मुझे उसका असली में नाम पता है नहीं, ठीक है। वो भी RTX के ऊपर बेस्ड है। और मैं आपको सच बताऊं कि वो जो RTX टेक्नोलॉजी NVIDIA की है ना, वो AMD की अभी नहीं होगी, क्योंकि ये इस RTX टेक्नोलॉजी के ग्राफिक कार्ड्स पहली बारी बना रहे हैं AMD, ठीक है। वैसे प्राइस टू वैल्यू देखा जाए तो फिर हमें AMD की तरफ से मिलती है। और अगर प्रोसेसर्स के बारे में देखा जाए तो फिर i9 के भी साथ भी जा सकते हो, क्योंकि जितना प्राइस AMD की 4000 सीरीज का है वो वैल्यू फॉर मनी नहीं है, ठीक है। पहली बात ये। तो ठीक है, ग्राफिक्स कार्ड में आप बिल्कुल आपके ऊपर चूज करता हूँ। मैं आपको सजेस्ट करूंगा 3090 ले लो अगर आपको RTX आपको पसंद है, मतलब की शेडो वाइज एकदम रियल फील आती है RTX में, ठीक है। तो फिर वो यूज कर सकते हो। अब आगे हमारी बात पावर सप्लाई की। तो देखो आप, और एक और चीज, आप ग्राफिक्स कार्ड में आप एक और भी ले सकते हो। 3 लाख का भाई वो ग्राफिक कार्ड है, जरा ध्यान से लेना। मुझे पता है वैसे कुछ पीसी बिल्ड करने ही वाला है, ऐसा बहुत कम ही लोग करेंगे। वो है RTX टाइटनम, NVIDIA की तरफ से आता है भाई। 3 लाख का ग्राफिक कार्ड है वो भाई, वो तो। और अगर मैं 2080 Ti से बात करूँ ना, वो सही है उसके सामने, बस 10 FPS का फर्क रह जाता है 2080 Ti और टाइटनम में। तो फिर टाइटनम में जो इतनी वो चुराई हुई ना, तो फिर वो इतनी सही नहीं है, मतलब कि इतनी प्राइस हुई ना रखते हो, ठीक है। मैं बात कर लेते हैं केस की। तो केस हम लेने वाले हैं एरस या फिर डीप कूल से, ये तो मैं आपको पहले बता देता हूँ। तो फिर मैं आपको, ठीक है, अब उनके कैसे लेना वो सबसे बेस्ट रहेंगे, ठीक है। और अब बात आ गई कूलिंग की, ठीक है। अब कूलिंग जब आप लोग आपने लिक्विड कूलिंग लेनी है, वो आप सबसे महंगी ले लो, चाहे लिक्विड कूलिंग, क्योंकि बेस्ट रहती है, ठीक है। और वैसे भी अब AMD ने अपने फैंस तो हटा ही दिए, तो फिर आपको स्टॉक फैन तो फिर मिलेंगे ही नहीं, तो फिर आप उनको यूज भी नहीं कर पाओगे, ठीक है। अब बात आ चुकी है पावर सप्लाई की। तो इस पीसी बिल्ड में हमें 850 वॉट की पावर सप्लाई बहुत रहने वाली है, ठीक है।
850 ठीक है, अपग्रेड भी कर पाओगे आप बाद में। 850 इज मोर देन इनफ। ठीक है, अब रैम लेंगे हम सबसे खूबसूरत 8 GB की इस वाली, एकदम 64 GB रैम सही रहेगी, सारी मॉडर्न टाइटल्स चला देगी, एडिटिंग भी एकदम मस्त हो जाएगी। ठीक है, तो फिर मैंने आपको सारी चीजें बता दी हैं, 1-2 चीजें रहती होंगी। ठीक, तो फिर वो मैंने बिल्कुल आपके ऊपर छोड़ी है, आप जो चाहो सस्ते सस्ता ले सकते हो। ठीक है, अब हाँ मदरबोर्ड रहते हैं एक। ठीक है, तो फिर वो उसमें आप अच्छे मदरबोर्ड लेना MSI की तरफ से, MSI V450 मैक्स भी ले सकते हो। ठीक है, तो फिर वो अलग अपने हिसाब से देख लेना कितना आपका बजट सेट बैठता है, वो देख सकते हो। तो चलो गाइस, आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन